कि अपने सो गमों को परा रख मेरा बस वो एक गम मिट जाए ऐसी दुआ करता है शुक्रिया शुक्रिया कि अपने सो गमों को परा रख मेरा बस वो एक गम मिट जाए ऐसी दुआ करता है जी हाँ दोस्तों उसका इश्क इस कदर मेरी रूप को चुआ करता है कभी ख्वाब में भी देख ले, मुझे दूर जाते खुझ से, तो मेरे माथे को आकर चूम लिया करता है, मैं खुश नसीब हूँ, कि वो मुझे खोने से रखता है शुक्रिया, कि शिकायते तो लाखो रहती हूँगी उसे भी मुझसे, मगर करे मेरा कोई जिक्र तो तारीफों के फुल बांद किया करता है गवारा नहीं उसे, कि कोई गंदी नजरों से देखे मुझे, कमजोर मैं न पढ़ जाओं, इसलिए वो अपसर मेरे कंधे पर अपना हाथ रख लिया करता है शुक्रिया कि मेरी हर गलती की माफी है उसके पास, मेरी हर गलती की माफी है उसके पास, मगर मुझे कभी गलत करार नहीं करता बेयतबार, बेयतबारी लफ्स मुझसे कोसो दू रखता है, वरना कपका कह जाता मैं तुझसे प्यार नहीं करता है शुक्रिया शुक्रिया कि मेरे एब मेरी खामिया अपनाने की हिम्मत रखता है कि देखने की तरप जब भी होती है उसे वो बेवक्त मुझे विडियो कॉल करता है मैं खुश नसीदनों वो मुझे खोने से डरता है वो सड़क पे चलते वक्त जब मुझे सेव साइड पर करता है कब तक उसकी पना में यू रह पाऊंगी सोचकर मेरा मन सा भड़ता है यू इस कदर में फूस रखने के वादे तो उसने मुझसे किये नहीं फिर भी निभाये जा रहा है खुद हजारों बोजों के तले दबा हो बताएगा नहीं और मुझे जिन्दगी जीने का हौसला दिये जा रहा है इस पे मैं आपकी खास तवज्जु चाऊंगी कि लडाई को वो सिर्फ लडाई समझ कर कि लडाई को वो सिर्फ लडाई समझ कर मसला सुलजा कर मुझे सीने से लगाता है यूं मुझसे दूर जाने के वो बहाने नहीं करता है मैं खुशने सी कि वो मुझे एक होने से लगाता है रोदो अगर मैं तो रोदो अगर मैं तो वो भी कमजोर पढ़ जाता है आसों के वज़ा तो पता चले जनाब वो शक्स क्या उसके खांदान से रड़ जाता है मेरे मुस्कुराने से उसकी सांसों के गिंती बढ़ जाती है इतनी अहम हूँ मैं उसके लिए वो ये बात मुझे बैठकर प्यार से समझाता है महबत है तुमसे कभी खुल कर बोल नहीं पाता मगर यकिन करें ये बोलने से पहले मुझे ये एहसास कराता है सारे जहां की खुशियां इकठी करके उसके कदमों में रख दूँ ऐसा मेरा भी दिल करता है मैं वाखे खुश नसी हूँ कि वो मुझे खोने से डरता है और अंत में मैं लिखती हूँ कि अजमाईश मैं भी क्यूं करूँ उसकी जिसने देख इतना प्यार करता हूँ कहे कर अपने दिये प्यार को कभी नहीं ना पाख ज़रूरी मतलब ऐसा होता है कि हम एफर्ट्स करते हैं किसी के लिए तो कोई बड़ा काम करते तो हम कहते देख इतना प्यार करता हूँ इसलिए मैं ने करा तो हम अपने प्यार को ना परे है तो उस पर लिखाए कि अजमाईश मैं भी क्यों करूँ उसकी जिसने देख इतना प्यार करता हूँ कि गर अपने दिये प्यार को कभी नहीं ना पा लो आज सब के सामने कहती हूँ मैं भी आप से बेंतहा महबद करती हूँ पापा बहुत शुक्रिया अगर थोड़ा सा वक्त हो तो मैं एक चाल लाइने बोलना चाहूंगी अगर थोड़ा सा वक्त मुछे और मिले कि ऐसा होता है कि जब लटक Bree अपने मापाप के घर में होती है ना तो उसे जो प्यार मिलता है ना जो प्यार का वो लेवल होते है न वो आके कोई शक्स भी पूरा नहीं कर सकता है अगर फिर भी वेसा प्यार वो थोड़े से एक्सपेक्ट करती है अपने हस्बेंड में तो किस तरह के शक्स को अपने जिंदगे में बुलाना चाहती है एक लड़की की तरफ से लिखा है कि सो जाओ मैं कभी ठंड में सोफे पर बिन जगाए मुझे कंबल उड़ा कर मेरे कमरे तक पहुंचा सको तो चले आँ कि खूब बारिश हो जिस दिन और मैं जम कर भीग जाओ बस करो बिमार पढ़ जाओगी कहकर छट से मुझे नीचे को कार सको तो चले आँ भूख नहीं लगी कहकर जिद करूँगी जब एक-एक निवाले को अपना नाम दे कर खिला सको तो चले आँ शुक्रिया कि बिन कहें मेरी ख्वाइशों को कोई समझ जाए इतना काबिल कोई नहीं मेरी नजरों में मगर हाँ मेरी आधी जमा से निकली चीज़ को कुछ पलों में तुम मेरे हाथ में थमा सको तो चले आँ शुक्रिया कि जिस दिन गूंजे ना मेरी हसी कि जिस दिन गूंजे ना मेरी हसी मगर चेहरे पर मेरे मुस्कान हो किस बात का गम है पूछ कर मुझे सीने से लगा सको तो चले आओ मेरी चोटी सी चोटी खुशी के खातेर अपनी लाखो खुशियों का गला दबा सको तो चले आओ कभी बंठन के घूमने जाए कहीं पर कि हम दोनों कभी बंठन के घूमने जाए कहीं पर मुझसे ज्यादा खुबसूरत लगने के बाद भी लाओ तुम्हारी एक तस्वीर खीच दों कह सको तो चले आओ बहुत शुक्रिया और बस ये दो लाइनों के बार में आपसे विदा लेती हूँ कि माबाप सी महबबत मुझे कोई नहीं कर पाएगा ये यकी है मुझे मगर उनकी थोड़ी सी बिच्छवी तुम मुझे खुद में दिखा सको तो चले आओ